हाय फ्रेंड्स। तो आज हम बनाने जा रहे हैं रिसोटो राइस। देखते हैं कैसे रिसोटो राइस बनता है। मैं फिर से आपके साथ सौरभ दे। सो आज हम देखेंगे कि रिसोटो राइस कैसे पकाया जाता है। ये अपने पास है गार्लिक, 20 ग्राम गार्लिक चॉप एंड सैलरी चॉप, ऑनियन एंड थाइम चॉप, थाइम। सो अभी देखते हैं कैसे बनाने का रिसोटो राइस। तो दोस्तों सबसे पहले बताता है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, और लाइक कीजिए, बिकॉज़ मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर आप लोग लाइक करेंगे तो दोस्तों देखते हैं कि हमको थोड़ा बटर भी चाहिए। इसके लिए बटर और गार्लिक आपने सब देखा, दूध भी चाहिए अपने को। और ये देख रहे हैं बे लीफ है, ये बे लीफ भी रेस्टोरेंट में पकाने के लिए ज़रूरत है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पैन को गर्म करना है। देखिए हमने इसमें बटर डाला, जब तक बटर नहीं मेल्ट होता है बटर को पहले मेल्ट करके ले। अच्छे से गर्म होने के बाद अब इसमें बे लीफ डालने का, बे लीफ, थाइम, ऑनियन, सैलरी एंड गार्लिक। तो हम देखिए इसको अच्छे से पकाना है अभी। देखिए दोस्तों मेरे पास ये राइस है, रिसोटो राइस। तो हम निकालते हैं इसको। ये आप देख सकते हैं, ये है रिसोटो राइस। सो पक गया। जब तक ये पक जाएगा अनियंस, तो आपको डालना है रिसोटो राइस। तो देखिए रिसोटो राइस को भी आपको इसके साथ फ्राई करना है थोड़ा सा। दोस्तों इसको थोड़ा फ्राई होने देते हैं। हाँ देखिए दोस्तों इसको थोड़ा ब्राउन ब्राउन होने देना है। थोड़ा ब्राउन हो जाएगा, जब तक रिसोटो राइस का ब्राउन ब्राउन कलर आ जाएगा उसके बाद हमें डालना है इसके अंदर दूध। देखिए दोस्तों अब इसको क्या करना है, सिल्वर फॉइल देख रहे हैं, इसको मोड़ना है, चारों तरफ से ढकना है। दोस्तों आप देख सकते हैं इसको कैसे मैंने मोड़ दिया है, ताकि इसका हवा ना निकले। इसको अंदर से पकाना है। तो अभी क्या करना है, एकदम स्लो में पकाना है अपने को। ऐसे सिम में अपना रखना है 20 मिनट तक, तब तक ये पक जाएगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग, और प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल को, और लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू। तो हम ऐसे बनाते हैं रिसोटो राइस, आप ये घर में भी बना सकते हैं। थैंक यू।